उड़दे पंछी रुकदे वेखे, उड़दे पंछी रुकदे वेखे, मीह पैण ते लुकदे वेखे। उड़दे पंछी रुकदे वेखे, मीह पैण ते लुकदे वेखे, बड़े धुरंधर वड्डे शहनशाह, बड़े धुरंधर वड्डे शहनशाह औलादां अगे झुकदे वेखे। किसे दी अद्धी किसे दी पूरी, किसे दी अद्धी किसे दी पूरी, रोटी दा ही मसला सारा। किसे दी अद्धी किसे दी पूरी, रोटी दा ही मसला सारा। ऐसे रोटी पिछे खोरे किन्ने मरदे मुकदे वेखे। भरियां अखां सुनिया बावां, भरियां अखां सुनिया बावां, तुर गया जद कोई पिछे छड़ के। भरियां अखां सुनिया बावां, तुर गया जद कोई पिछे छड़ के। किन्ने धावां मारदे वेखे ते किन्ने हंझू सुकदे वेखे। थैंक यू। भुल गए राह कई तुरदे तुरदे, भुल गए राह कई तुरदे तुरदे, कई अद्धे राहे गवाच गए। भुल गए राह कई तुरदे तुरदे, कई अद्धे राहे गवाच गए। बड़े मुसाफिर फिर भी मैं अपनी मंजिल ते ढुकदे वेखे। थैंक यू सो मच। एक इत्थे सारे मैनू मोस्टली लगता है कि जिस तरह यंगस्टर्स होंगे टुटे दिल वाले एंड ऑल दैट, मोस्टली इत्थे जिन्ने बच्चे बच्चे आते हैं सारे इन्हां चीज़ां ते लिखते हैं। तो एक छोटा जिहा कुछ वैसे ही लिखा सी। एक तो नहीं, दिल टुटे वाला नहीं है। एक तो सज्जन सोहणे दूजा आकड़ खोरे, एक तो सज्जन सोहणे दूजा आकड़ खोरे। कौन मिलन लई करे मिन्नतां, केड़ा हथ पैर जोड़े। कहंदे आ एक तो करेला दूजा निम चढ़िया, कहंदे आ एक तो करेला दूजा निम चढ़िया, एक तो तेरी आकड़ दूजा बोल भी कौड़े। एने चाह नाल दिता दिल ते तू सांभिया भी कोई ना, एने चाह नाल दिता दिल ते तू सांभिया भी कोई ना। खौरे किन्नियां दे रख छड्डे ते किन्नियां दे तोड़े। जे आकड़ तेरी है बथेरी मेरी घट कोई ना, जे आकड़ तेरी है बथेरी मेरी घट कोई ना। तुरे फिरदे बथेरे तू है ना सोची थोड़े। एक मैनू एक्चुअली चंद्रमा बहुत अच्छा लगता है, महताब चांद जो भी तुसी कहो। तो मतलब मैं ओहदियां पिक्चर्स भी बहुत खिंचनियां। तो एक पर्टिकुलर टर्म होंदी है विच आई फॉरगॉट राइट नाउ। तो मैं एक्चुअली चांद ते बहुत लिखनी है क्योंकि मेरे म्यूज है चांद, तुसी सोचो। I think हाँ, या एग्जैक्टली। जब सवाल मेरे हैं, जब सवाल मेरे हैं तो फिर सब जवाब तेरे क्यों। जब सवाल मेरे हैं तो फिर सब जवाब तेरे क्यों। मेरी यादों के आसमान में चमकते माहताब तेरे क्यों। बाग मेरा है ज़मीं मेरी और सभी शजर भी मेरे। बाग मेरा है ज़मीं मेरी और सभी शजर भी मेरे। अगर कांटे मेरे हैं तो गुलाब तेरे क्यों। थैंक यू। मुझे मिला है सिला तुमसे वफा का ऐसा, मुझे मिला है सिला तुमसे वफा का ऐसा, कि मेरे हर जख्म के पीछे अजाब तेरे क्यों। अजाब मतलब पाप। मेरे हर जख्म के पीछे अजाब तेरे क्यों। एक बस नींद ही तो थी जो मेरे कहने पर चली आती थी। एक बस नींद ही तो थी जो मेरे कहने पर चली आती थी, मगर उस नींद में भी कमबख्त ख्वाब तेरे क्यों। थैंक यू सो मच। एक होली आ रही है तो थोड़ा जा कुछ होली थे। मालूम है कि उसे छूकर रंग नहीं लगा पाऊंगा मैं, मालूम है कि उसे छूकर रंग नहीं लगा पाऊंगा मैं। बस मेरी इसी मजबूरी पर बरसा है जमकर पानी होली पर। मालूम है उसे कि तुम्हें छूकर रंग नहीं लगा पाऊंगा मैं, मालूम है उसे भी कि तुम्हें छूकर रंग नहीं लगा पाऊंगा मैं। बस मेरी इसी मजबूरी पर बरसा है जमकर आज पानी होली पर। अच्छा, एक मैनू एक कदी कदी फील होता है कि कोई कोई दिन इज सच अ बैड वन ना कि सब कुछ ही पुट्ठा हो ही जाता मैनू नहीं पता तुहाडा हुंदा है कि नहीं, पर मैनू लगता है कि तुसीं इस चीज़ नाल रिलेट करोगे। गल दिल वाली अज करनी पई दोस्तों, गल दिल वाली अज करनी पई दोस्तों। पता नहीं तुहाडे नाल भी बीती है कदी कि नहीं दोस्तों। कोई कोई दिन ऐसा लहू पीण वाला हुंदा है, ना मिठा लगदा है ते ना नमकीन वाला हुंदा है।
चाह मंगवाओ, मेरी चाह फेवरेट यू नो, चाह मंगवाओ तो जां ठंडी जां फिक्की आंदी है, चाह मंगवाओ तो जां ठंडी जां फिक्की आंदी है, रसगुल्ले मुक जांदे ते हत्थ च सिर्फ टिक्की आंदी है। चौंक विच पहुंचदियां ही हरी बत्ती लाल हो जाती है, चौंक विच पहुंचदियां ही हरी बत्ती लाल हो जाती है, पेट्रोल बचाउण लई गड्डी बंद करो तो दोबारा स्टार्ट ही नहीं हो पाती है। जिस दिन लेट हो जाओ, जिस दिन लेट हो जाओ उस दिन ट्रैफिक च भी जरूर फस जाते हो, जिस दिन लेट हो जाओ उस दिन ट्रैफिक च भी जरूर फस जाने आ, फिर सोचते हैं गड्डी इत्थे ही रख दिंने आ ते नस जाने आ। ठुल्ले भी उसे दिन ही रोकते हैं जिस दिन लाइसेंस घर रह गया होवे, ठुल्ले भी उसे दिन ही रोकते हैं जिस दिन लाइसेंस घर रह गया होवे, पुराने भी उसे दिन आएंगे जिस दिन कुक छुट्टी कह गया होवे। सारा दिन खपाउण वाला ते राती बत्ती चली जाती है, सारा दिन खपाउण वाला ते राती बत्ती चली जाती है, बैटरी खत्म हो जाती है तो जनरेटर की आवाज बड़ी आती है, फिर जागदे हैं राती भी ते बाकी सारे सुत्ते रह जाते हैं, फिर जागदे हैं राती भी ते बाकी सारे सुत्ते रह जाते हैं। मिडनाइट मील ऑर्डर करो तो जोमैटो वाली नूं मेरी गली दे कुत्ते पै जाते। थैंक यू सो मच। एक लास्ट, सब कुछ भीगा है, सब कुछ है भीगा मौसम भी और मेरे हाथों में गुलाल भी, सब कुछ है भीगा मौसम भी और मेरे हाथों में गुलाल भी, बस तेरे गालों को छूकर लगाने की इजाजत ही नहीं है। गुजरे हैं इश्क नाम के दोस्त बुजुर्ग, लोग भी बर्बाद उसी सिलसिले में। कल से मैं सोच रहा था क्या सुनूंगा, आज सुबह कुछ बना नहीं था, तो आज सुबह मेरे परफॉर्मेंस, तो सुबह उठा तो मैं सोचा घर के वातावरण से थोड़ा सा दूर निकला जाए और कुछ डायरी, कुछ कागज और कुछ कलम और कुछ साजो सामान लेकर निकल दिए हम घर से अपने जहां लेकर। लेकिन मैं सीधा कंपनी पार्क पहुंचा, तो वहां पर जैसे एंट्री किया आदमी जा रहा था, अपने सीधा से जा रहे थे, लगा रखा गाना उसमें कि लग जा गले के फिर ये हंसी रात हो, शायद कि इस जन्म में मुलाकात होना। तो मैंने देखा कि सभी लोग जिधर भी देखिए सब इश्क के बीमार बैठे हैं, हजारों चल बसे हैं, सैकड़ों तैयार बैठे हैं। तो उसी टाइम की मैं कशिश में, देखो कशिश की उम्र की बात करता हूँ, फ्लैशबैक में कि लपक के जलते थे बिल्कुल शरारे जैसे थे। ध्यान से सुनो, कशिश तुम्हें नजर है कि लपक के जलते थे शरारे जैसे थे, नए नए थे तो हम भी तुम्हारे जैसे। जनरली इससे पहले मुझे पता ही नहीं, तो बस एक टाइम था कि देखा तो था यूं ही किसी गफलत शियार ने दीवाना करके रख दिया दिल बेकरार ने। ये उस समय की जो शायरी की शुरुआत मैंने की थी, तो उनकी पहली नजर भी आए किस बला की थी, उनकी पहली नजर भी आए किस बला की थी, हम आज तक फिरते हैं चौक दिल पर लिए हुए। तो उस समय की बात है जब लिखना शुरू किया था, शायरी में रोमानियत आ गई थी। तो उस समय की सुनाता हूँ कि थोड़ी सी रोमानियत में लिखना शुरू कर दिया था। तुम इशारों से आने का वादा करो, फिर बहारों को लाने का वादा करो, तुम इशारों से आने का वादा करो, फिर बहारों को लाने का वादा करो, जब कभी आसमानी हवाएं चले तो घटाओं सजाने का वादा करो, जब कभी
मुझे याद करने लगो, तो मुझे याद आने का वादा करो। जब कभी चांद को कोई बादल ढके, रुख से चिलमिल हटाने का वादा करो। जब कभी गर्दिशों में जो मैं गिर जाऊं, तो मसीहा बन के आने का वादा करो। तुम खुद को भूल गए उसकी उल्फत में मानो, मानो तो फिर उससे गली करो। तुम खुद को भूल गए उसकी उल्फत में मानो, अब उसे भूल जाने का वादा करो। यही है कि इश्क है तो इश्क का, छोटी बात नहीं थी इसमें, कि इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए। इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए। आपको चेहरे से भी बीमार होना चाहिए। इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए। आपको चेहरे से भी बीमार होना चाहिए। और अपनी यादों से कहो कि छुट्टी दे हमें, और अपनी यादों से कहो कि छुट्टी दे हमें। अरे इश्क के हिस्से में भी तो इतबार होना चाहिए। अभी जो शायरी मेरे से पहले स्टैंड अप कॉमेडी करके गए थे कि जो खाली किए बगैर चले गए। नहीं जो करके गए थे, उन्होंने कहा कि मैं अपनी बंदी के साथ डेट पे गया था। पता नहीं कैसे बंदी कह दिया, तो बंदगी कहते हैं। मैं तो हम बता ही नहीं पाए उसे कि चेहरा तुम्हारा या दिन है सुनहरा, और उस पर ये काली फूलों से नाजुक तुम्हारा बदन है, ये लम्हे खिलता चला है। फूलों से नाजुक तुम्हारा बदन है, ये लम्हे तुम्हारे ये खिलता चला है। छुपाना भी चाहो छुपाई न जाए, भुलाना भी चाहो भुलाई न जाए। पहली मोहब्बत है वो, बहुत खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। अभी टाइम है मेरे पास, 4 दे दो। एक नज़्म मैं सुनाऊंगा, धीरे-धीरे मैं अपने आपको सुनेगा कि तेरी मासूम सी सूरत जो कमर हो जाए, तेरी मासूम सी सूरत जो कमर हो जाए, शायरी हुस्न में रंगीन गज़ल हो जाए। दीदाई शाहजहां बन के अगर मैं देख लूं, तो दिल बड़ा एक ताजमहल हो जाए। अभी मैं 2-4 शेर सुना के देऊंगा उस दिन कि मैंने भी उम्र में एक शेर कहा था, लेकिन मेरी तकदीर की वजह ने गज़ल बन न सका। मैंने भी उम्र में एक बार तब की थी, वक्त की बात है कि ताजमहल बन न सका। मैंने वो नींद का एक फूल खिलाया था, मगर वो तेरे खिलते हुए फूल का कवर बन न सका। ताजमहल बड़ा फेवरेट शायरों का, तो उसके ऊपर बड़े बड़े शायरों ने, शकील खुदाई ने लिखा है कि एक शहंशाह ने बनवा के किसी ताजमहल सारी दुनिया को मोहब्बत की शान दी है। और दूसरे शायर ने, शायर ध्यान भी ने लिखा है कि एक शहंशाह ने अपनी दौलत का सहारा लेकर हम गरीबों की मोहब्बत का उड़ाया है मजाक। तीसरे शायर बीच में आप रोकिएगा मत, थोड़ी सी नज़म कि मैं डिस्टर्ब हो जाऊंगा। 30 साल बाद ये नज़म सुना रहा हूँ। आज वो बिलव्ड होती है, वो अपने उससे ताजमहल जैसी फरमाइश करती है, तो कैसे कह के उसे कन्विंस करता है कि ही इज नॉट एबल टू बिल्ड लाइक द ताजमहल। तो उसकी कन्विंसिंग देखिए। बीच बीच में उर्दू के कुछ शब्द आएंगे, बट एक्शन स्पीक्स लाउडर देन वर्ड्स। तो अपने एक्शन से समझ जाना क्या मतलब कि जिद न कर, जिद न कर, जिद न कर ताजमहल अब मैं बनाऊं कैसे। जिद न कर ताजमहल अब मैं बनाऊं कैसे, मेरी रोटी मुमताज तुझे बनाऊं कैसे।
तुझको ताजमहल से इस कदर उल्फत क्यों है? संगमरमर की इमारत में अकीदत क्यों है? कहीं इश्क ताजमहल से तेरी अजमत तो नहीं? अरे मकबरा है ये कोई काबा उल्फत तो नहीं? दफन है इसके तले शाहजहां मुमताज, अपने सीने में लिए अपने खजानों के राज। मुर्दा शाहों के मज़ारात बने, मर मर के उस दहर में ये नादार कफन को तरसे। ऐ मेरी मुमताज, मैं मोहब्बत में यूं तकसीर नहीं कर सकता और कब्र तेरे लिए तामीर नहीं कर सकता। हाँ, तेरे इश्क में हर दर्द उठा सकता हूँ, जिंदगी तेरे इशारों पे उठा सकता हूँ। जान दे दूं अभी नजर हो जो तुझे कबूल, तेरी राहों में बिछा दूं मैं प्यार के फूल। क्योंकि खुशबू जो है फूलों में वो पत्थर में नहीं, अरे दिल में जो दर्द है मुमताज वो संगमरमर में नहीं। प्यार इन मरमर के महलों में कहाँ मिलता है? फूल प्यार का चट्टानों में कहाँ खिलता है? मकबरा भी कहीं तस्वीर वफा होता है। अरे ना समझ क्या, कहीं पत्थर भी खुदा होता है। इसलिए जाने ख्याल दिल से इस तरह के उम्दा ख्यालात निकाल। इसलिए जाने ख्याल दिल से इस तरह के उम्दा ख्यालात निकाल। क्योंकि तेरा आशिक कोई सरदार नहीं मुफलिस है, कोई सुल्तान कोई सरदार नहीं मुफलिस है। क्योंकि तेरा आशिक कोई सरदार नहीं मुफलिस है, कोई सुल्तान कोई सरदार नहीं मुफलिस है। देख देख शाहों के खजाने भी मेरे पास नहीं, क्या तुझे मेरी गरीबी का कुछ एहसास नहीं? मेरे दामन में मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं, मेरे दामन में मोहब्बत के सिवा कुछ भी नहीं। एक तेरे प्यार की दौलत के सिवा कुछ भी नहीं। तू जो कह दे तो ये दौलत मैं तुझे नजर करूं, मेरी हस्ती मेरी उल्फत में तुझे नजर करूं। हाँ, मगर ताजमहल मैं नहीं बनवा सकता, काश मैं तुझको किसी तरह ये समझा सकता। एक हकीकत है वफा, एक हकीकत है वफा, इसको फसानों से न तोल। एक हकीकत है वफा, इसको फसानों से न तोल। तू मेरे इश्क को शाहों के खजानों से न तोल। तख्त और ताज कहाँ, प्यार के जज्बात कहाँ, दिल की आवाज कहाँ, सिक्कों के झंकार कहाँ, और मेरी कुटिया कहाँ और मुगलों का दरबार कहाँ। एक शहंशाह ने खुद अपनी सताइश के लिए, एक शहंशाह ने खुद अपनी सताइश के लिए ताज तामीर किया दौलत की नुमाइश के लिए। मैं नुमाइश के लिए कुछ भी नहीं कर सकता, मौत भी कर हो नुमाइश तो मैं नहीं कर सकता। इसलिए जाने ख्याल मुझे और तू बर्बाद न कर, भूल जा ताजमहल और फिर तू कभी याद न कर। भूल जा ताजमहल फिर तू कभी याद न कर। शुक्रिया। गुड आफ्टरनून। शुक्रवार के इवनिंग के लिए मैं काफ़ी टाइम इंसान ताजमहल सा बहुत सुंदर था। ताजमहल जैसा ही सुंदर था, पर ताजमहल का एक ट्रेजेडी बोलूँ या उसको एक डिजास्टर बोलूँ, आई एम सॉरी फॉर दैट, क्योंकि ताजमहल को मुमताज़ ने देखा ही नहीं है। तो ताजमहल को प्यार की प्यार का स्टैच्यू नहीं, I won't know ऐसे टाइम इज एवरीथिंग। जिंदा इंसान का ताजमहल दिखा दो, वरना फिर मौत के बाद ताजमहल नहीं दिखते हैं, ना ही बनाए जाते हैं। So yeah, I have written by my own self. I write sometimes. So I've written a really small poem. I don't know, it's a poem, paragraph, it's all about, it's very subjective. And that's called as Decimal of Love. So decimal everybody knows, right? What exactly the decimal is? तो एक नंबर के बीच में डॉट होता है सिर्फ, और उस डॉट की वैल्यू हम लोग काफ़ी कम जानते हैं शायद, बट 0.5 - 0.5
0.5 and everything else integers. I'm not going in maths, don't worry. But this is kind of maths of love, you know. So yeah, decimal of love. In the sum of love, I'm a decimal where we are apart yet in one line. In the sum of love, I'm a decimal where we are apart yet in one line. Where a dot is not an end but a start of a new number. Where a dot is not an end but a start of a new number. Where a dot is equal between us. Where a dot resembles and teaches us that if I am higher than 0.5, then I am with you. And if I am lower than 0.5, still I am with you, but a little less. 0.5 से ज़्यादा मतलब 0.5 5 पूरा एक नंबर बढ़ जाता है तो मैं तुम्हारे साथ ही हूँ. 0.5 अगर ज़्यादा है तो भी, 0.5 अगर कम है तो भी मैं थोड़ा कम तुमसे ज़्यादा तुम्हारे साथ हूँ. I'm a decimal in love because the proportion of emotion is not divided with just one number, but it's multiplied every time I add some new number. So yeah, I'm decimal in love because the proportion of emotion is not divided with one number, but it's multiplied every time I added some new number. I am an addition to the love and equal to your efforts. I am an addition to the love and equal to your efforts. Imagine a decimal is so underrated where I'm just a portion of one whole number. A decimal was invented probably to show how can a number be whole with a decimal. एक नंबर पॉइंट से कैसे अलग होके भी पूरा होता है कि नो हाउ अ डेसिमल कैन बी मेड. आई एम एन इनफाइनाइट विथ योर वन डेसिमल and it's an incomplete yet complete version of my solace and your solitude. Point बीच में आ जाता है पूरे नंबर में और वो 0.633333 जो infinite number जाता है जिसको पूरा नहीं करता है. So that's what a love I have or I am in love with that. But I am more than happy to be infinite in that 0.63333 to infinite जहाँ पे I am alone and I'm in my solace. You are also on the other part of the number with your own solitude. So solace and solitude that makes the whole love proportion, and that's why I am a decimal in love. Thank you. कि खुद को संभालते हुए इस भीड़ से कुछ ज्यादा ही संभाल लिया. कि खुद को संभालते हुए इस भीड़ से कुछ ज्यादा ही संभाल लिया. तुमने जब जब चाहा बहुत कुछ सुधारना और उस कोशिश में सब कुछ बिगाड़ लिया. तुमने जब जब चाहा बहुत कुछ सुधारना और उस कोशिश में सब कुछ बिगाड़ लिया. एंड आई हैव सीन पीपल लाइक दिस जिन्होंने सच्ची सारा कुछ बिगाड़ लिया इस कोशिश ਵਿੱਚ कि आ भी संभाल लिए वो भी संभाल लिए आ भी कर लिए वो भी कर लिए. ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾ ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਪਰਫਾਰਮ ਕੀਤਾ ਤੇ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੇ ਲਿਖਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਨਾ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਟੌਪਿਕਸ ਦੀ. ਕਿਸੇ ਦੇ ਚਾਂਦ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਤਾਰੇ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਟੁੱਟਿਆ ਦਿਲ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਦੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ. ਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਪੋਇਮ प्रिपेयर कर रही थी मैंने कुछ नहीं आ रहा थी बड़े स्टक सी मैं ते हर एक राइटर की कहानी है कि उलझन थी बहुत जब लिखने बैठे कि किस बात पे लिखा जाए. कि उलझन थी बहुत जब लिखने बैठे कि किस बात पे लिखा जाए. सोचा कि कुछ खास लिखा जाए तो क्यों ना इस बार लिखने वालों की जात पे लिखा जाए. तो क्यों ना इस बार लिखने वालों की जात पे लिखा जाए. जब खाली पन्ने सामने पड़े यूं सवाल करते हैं. जब ख्याल अंदर ही अंदर घुटकर बवाल करते हैं. कभी रात की खामोशी तो कभी दिन का मेला. कभी भीड़ में खोया तो कभी होकर अकेला. कि कई बार कलम से कागज छूकर थोड़ा इनकार किया जाए और जब बात आई कि कुछ खास लिखा जाए तो फिर इस बार लिखने वालों का ही हाल लिखा जाए. ये सब कुछ समेटते चले जाते हैं खुद में जहां जहां से गुजरते हैं. कभी पेड़, कभी गलियां, कभी मौसम सुहाने, कभी रंग, कभी ढंग और एक तरफे दीवाने. ये लिखते हैं आंसू, खुशियां, नफरत और प्यार. ये लिखते हैं शुरुआत, कोशिश, जीत और हार. ये लिखते हैं जमीन, आसमान, पहाड़ और नदियों की धार. ये लिखते हैं वही जो पहले भी लिख चुके हैं कई बार. ये लिखते
ये जानते हैं कि किसी आम को खास कैसे बनाना है, ये जानते हैं कि किसी के गुरूर को जमीन पे कैसे लाना है, ये जानते हैं कि कब चुप है बेहतर पर बोलकर भी कब बताना है, और अगर कलम की बोली नहीं समझ रहा कोई तो बेहतर चुप कर जाना है। ये लिखने वाले बड़े होशियार होते हैं, अपने आसपास की हरकतों से खबरदार होते हैं। We observe a lot, मतलब जो भी कुछ होता है सामने होता है कुछ तो ले लिए यार। तो ये लिखने वाले बड़े होशियार होते हैं, अपने आसपास की हरकतों से खबरदार होते हैं। ये किसी का किरदार तो किसी का विचार होते हैं, किसी का एहसान तो किसी का आभार होते हैं। ये हुनर की कैसे कब कहां और कितना लिख जाना किसी को वो चाहते हैं जितना, ये सब इनकी मर्जी है। कभी इनकी कविताएं शिकायतें तो कभी विनर्क सी अर्जी है। इनकी एक दुनिया जिसमें ये रहते हैं और एक वो जो ख्यालों से बनी फर्जी है। ये ताकत बड़ी रखते हैं और इनका लिखना मरहम सा है। ये जो सुकून हर तरफ दिख रहा वो इनकी कलम का है। ये तबाही में भी शांति और अमन ला सकते हैं, ये कलम की ताकत से तलवार झुका सकते हैं। ये जब लिखते हैं तो रुकते नहीं, क्योंकि ये वो है जो कलम से इनकलाब ला सकते हैं, क्योंकि ये वो है जो कलम से इनकलाब ला सकते हैं। ये हुनर रखते हैं कि सामान्य को शीर्ष बना दे। लाइक बहुत सिंपल जी चीज होगी जो हम लोग टॉप बना लें कि कोई टॉपिक बना लें, ये बंद आंखों से अलौकिक सा दृश्य बना दे। ये उलझते हैं कई बार अपने ख्यालों से और उलझते हैं बिन पूछे गए कई सवालों से। लिखना और लिखते रहना इनकी पहचान है, लिखना इनका मृत में दोबारा बड़ी जान है। और जिनका हुनर है ये उन्हें इसी का तो गुमान है कि उनका लिखना हर बेजुबान की जुबान है, कि उनका लिखना हर बेजुबान की जुबान है। थैंक यू सो मच। आज का टॉपिक है जो मैंने पहले कैसे टूटे दिल दे शायद। मैं बेसिकली ना सीए स्टूडेंट हूँ। मैं सीए का स्टूडेंट हूँ, बट ऐसा हुआ कि सीए की स्टडी करते करते साथ में ना इश्क हो गया। तो फिर ना सीए हुई ना इश्क। आने से इश्क हुआ, उनके जाने से शायरी। तो आज उसी शायरी सुनाता हूँ, तो शायद आप सबको अच्छी लगेगी। पहली है शायरी कि दिल लगी, बहुत कम वक्त है दिल लगी, बहुत कम वक्त है दिल लगी, कि अब दिल लगा कर सोचते हैं कि काश ये दिल लगा ना। ये बहुत कम वक्त है दिल लगी, कि अब दिल लगा कर सोचते हैं कि काश ये दिल लगा ना होता, काश ऐसा होता कि उन पर ये दिल कभी आया ना होता। यूं ही गुजारते जिंदगी, यूं ही गुजारते जिंदगी अपनी, काश अपने दिल को यूं तड़पाया ना होता, काश अपने दिल को यूं तड़पाया ना होता, कि दिल लगा कर सोचते काश ये दिल लगा, कि अब दिल लगा कर सोचते काश ये दिल लगा। और मुझे लगता है कि मोहब्बत आजकल सच्ची रहनी है, कहीं पर बेपनाह मोहब्बत करने का कोई फायदा नहीं, मुझे ऐसा लगता है। तो उसी के लिए मतलब टाइम वेस्ट होता है ना, सीए फिर तो उसी के लिए कि ये बेपनाह मोहब्बत क्या होती है, ये बेपनाह मोहब्बत क्या होती है, सीधा सीधा कहो कि एक सजा होती है। तुम करोगे इश्क तो दिल तोड़ा जाएगा, तुम करोगे इश्क तो दिल तोड़ा जाएगा, तुम्हें किसने कहा कि इश्क में वफा होती है। ये बेपनाह मोहब्बत क्या होती है, सीधा सीधा कहो कि एक सजा होती है। तुम करोगे इश्क तो दिल तोड़ा जाएगा, तुम्हें किसने कहा कि इश्क में वफा होती है। टूटे हैं दिल करोड़ों के यहाँ, टूटे हैं दिल करोड़ों के यहाँ, बिना दिल टूटे ये शायरी कहाँ होती है। और उन्हें किसी और से था इश्क वो करते रहे, उन्हें किसी और से था इश्क वो करते रहे। कौन कहता है कि मोहब्बत सिर्फ दो तरफा होती है, कौन कहता है कि मोहब्बत सिर्फ दो तरफा होती है। कि दिल बस लगा था उनके साथ फिर लगा नहीं, कि दिल बस लगा था उनके साथ फिर लगा नहीं। कि मोहब्बत कौन सा इस जहां में बार बार होती है, कि किससे मोहब्बत के सुने हैं लाखों यूं तो, कि किससे मोहब्बत के सुने हैं लाखों यूं तो, मोहब्बत आखिर में किसी की कहाँ होती है। कि
बेपनाह मोहब्बत क्या होती है, सीधा सीधा कहो कि एक सजा होती है, तुम करोगे इश्क तो दिल तोड़ा है, तुम्हें किसने कहा कि इश्क और कई बार ऐसा होता है कि हम अपने फ्रेंड में बैठे तो लगा तो मुझे किसी तरह का नशा करना पसंद नहीं, मैं उनसे यही कहता हूँ हम हर किसी किस्म के नशे से दूर रहते हैं, हम हर किसी किस्म के नशे से दूर रहते हैं, बस उनकी यादों के नशे में मगरूर से रहते हैं, हम हर किसी किस्म के नशे से दूर रहते हैं, बस उनकी यादों के नशे में मगरूर से रहते हैं। ये गलत है जानते हैं मगर क्या करें, ये गलत है जानते हैं मगर क्या करें, वो भी तो सब जानते हुए भी हमसे दूर रहते हैं। ये इश्क है सियासत नहीं, ये इश्क है सियासत नहीं, रहते हैं दिल में मगर फिर भी दूर रहते हैं, कि रहते हैं चूर उनके नशे में और उन्हें लगता है कि गुरूर में रहते हैं जो उनके नशे में और उन्हें लगता है कि गुरूर में रहते हैं, कि वो खूबसूरत सा चेहरा और भीगी आंखें, खूबसूरत सा चेहरा और भीगी आंखें, कि हम भीगी आंखों के कसूर में रहते हैं, इसी कारण से हम उनसे दूर नशे में चल सकते हैं। और तो कहना नहीं एक लास्ट है कि मैं तो ना कार चला के आ रही थी कि मून देख रहा था तो मैं बड़ा ऑब्सेस्ड हो गया कि यार ये मेरे गया है बिल्कुल के अंदर चला चांद को देखा तो लगा कि जैसे मेरे जैसा, क्या चांद को देखा तो लगा कि जैसे मेरे जैसा, दाग भी है और आधा भी वो मेरे जैसा, ये लगता है कि मुस्कुरा रहा है, ये लगता है कि मुस्कुरा रहा है, दिल टूटा उसका भी मेरे जैसा है, कि वो रोता है और रात को जागता भी वो मेरे जैसा है, क्या चांद को देखा तो लगा कि जैसे मेरे जैसा है, दाग भी है उसमें और आधा भी वो मेरे जैसा है, कि लगता है कि जैसे जानता हूँ उसे, कि लगता है कि जैसे जानता हूँ उसे, कि वो भी अकेला मेरे जैसा है, कि वो रोज देखता है धरती को जैसे, उससे दूर भी वो मेरे जैसा है, कि वो रोज देखता है धरती को जैसे, उससे दूर भी वो मेरे जैसा है, कि जैसे उसके आने से रात में रोशनी, कि जैसे उसके आने से रात में रोशनी और न आने से अंधेरा भी मेरे जैसा है, कि कभी पूरा तो कभी आधा, कभी पूरा तो कभी आधा